मोटर चेक करिए, इसके अंदर वोल्टेज नहीं आ रहा। देख सकते हो तुम, मोटर यहाँ पर है और वोल्टेज मशीन भी है। देखो ये क्या नहीं आ रहा वोल्टेज, माइनस से आ रहा पूरा। ये देखो यहाँ लगा लिया अपन वोल्टेज है, वोल्टेज पूरा जीरो दिखा रहा है। इसकी वायर डालना पड़ेगा आप लोगों को। उटर है अंदर, वाड़ का उटर है। कॉलपॉन बटा लिया, कॉलपॉन नहीं चालू है, उटर नहीं चालू है।